हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लेसन 5 द स्नीज के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को समझेंगे। आप इनको राइट डाउन करें, नोट आपके फेयर कॉपी पर लिख लें और इससे पहले आप इसका प्रोज स्टोरी लेसन का वीडियो ज़रूर देख लें, जिससे कि आपको क्वेश्चंस एंड आंसर्स अच्छे से समझ में आएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पार्ट ए का पहला क्वेश्चन है, हु वाज शेरविकॉफ? शेरविकॉफ कौन था? आंसर है शेरविकॉफ वाज ए माइनर ऑफिशियल। शेरविकॉफ एक छोटा अधिकारी था, छोटा मोटा अधिकारी था। क्वेश्चन 2, व्हाट वाज शेरविकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस? शेरविकॉफ ओपेरा हाउस यानी जो नाटक गृह जिसमें नाटक होते हैं, उस ओपेरा हाउस में क्या कर रहा था? आंसर है शेरविकॉफ वाज वॉचिंग ए फेमस ओपेरा इन द ओपेरा हाउस। शेरविकॉफ उस ओपेरा हाउस में एक प्रसिद्ध नाटक ओपेरा देख रहा था। वॉच माने देखना। थर्ड क्वेश्चन है, व्हाट हैपेंड इन द ओपेरा हाउस? ओपेरा हाउस में क्या हुआ, क्या घटना हुई? आंसर है शेरविकॉफ स्नीज्ड इन द ओपेरा हाउस। शेरविकॉफ ने ओपेरा हाउस में छींक दिया। स्नीज माने छींकना, छींक दिया। चलिए आगे देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, व्हाई डिड शेरविकॉफ फील अशेम्ड? शेरविकॉफ को शर्मिंदगी क्यों महसूस हुई? अशेम्ड माने शर्मिंदगी। तो आंसर है शेरविकॉफ फेल्ट अशेम्ड। शेरविकॉफ ने शर्मिंदगी महसूस की बिकॉज क्योंकि ही सीरीज्ड ऑन द बैलेंस स्पॉट ऑफ एन ओल्ड मैन सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम। क्योंकि उसने छींक दिया था। बैलेंस स्पॉट माने गंजा, जिसके गंजा आदमी जिसके सिर पर बाल नहीं होते, तो गंजे बाल वाले व्यक्ति जो उसके सामने बैठा था उसके ऊपर छींक दिया था, इसलिए उसको शर्मिंदगी महसूस हुई। पांचवा क्वेश्चन है, हु वाज द पर्सन ऑन हुम शेरविकॉफ स्नीज्ड? वो व्यक्ति कौन था जिस पर शेरविकॉफ ने छींक दिया था? आंसर है द पर्सन ऑन हुम शेरविकॉफ स्नीज्ड। व्यक्ति जिस पर शेरविकॉफ ने छींक दिया था वाज जनरल ब्रिजलॉफ। वो जनरल ब्रिजलॉफ था। द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज, वो हाईवे डिपार्टमेंट का था, अधिकारी था। तो यहाँ पर ये ऑफ को आप थोड़ा सा क्रॉस मान के चलें। यहाँ पर ये नहीं है, जब आप राइट डाउन करें तो इस ऑफ को न लिखें। स्नीज्ड वाज जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे। सही है, सही है। चलिए आप लिख सकते हैं वाज जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे। चलिए आगे चलते हैं। छठवां क्वेश्चन है, व्हाट डिड शेरविकॉफ आफ्टर थिंक आफ्टर स्नीजिंग? शेरविकॉफ ने छींकने के बाद क्या सोचा? आंसर है आफ्टर स्नीजिंग शेरविकॉफ थॉट। छींकने के बाद शेरविकॉफ ने सोचा दैट, दो, ये दो लिखा हुआ है THOUGH, हालांकि, यद्यपि ब्रिजलॉफ वाज नॉट हिज चीफ, हालांकि ब्रिजलॉफ उसका चीफ नहीं था, बट इट वाज ऑकवर्ड एंड ही मस्ट अपोलोगाइज, परंतु उसके लिए यह एक अजीब बात थी, भद्दी बात थी और उसको अवश्य ही क्षमा मांगनी चाहिए, ये उसने सोचा। सातवां क्वेश्चन है, व्हाट डिड शेरविकॉफ्स वाइफ एडवाइज हिम? शेरविकॉफ की पत्नी ने उसको क्या सलाह दी? आंसर है शेरविकॉफ्स वाइफ एडवाइज्ड हिम। शेरविकॉफ की पत्नी ने उसको एडवाइस दी दैट ही मस्ट गो, कि उसको जरूर जाना चाहिए, एंड अपोलोगाइज टू द जनरल, और जनरल से क्षमा मांगनी चाहिए, अदरवाइज अन्यथा ही वुड थिंक,
वह सोचेगा, अन्यथा वो जनरल सोचेगा दैट यू डिडंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, कि तुम नहीं जानते कि समाज में कैसे व्यवहार किया जाए, ये तुम नहीं जानते हो समाज में कैसे व्यवहार करना है, तो वो ये समझेगा, इसीलिए तुम जरूर जाओ। तो ये उसकी पत्नी ने उसको एडवाइस दी। पार्ट बी का पहला क्वेश्चन है, हाउ डिड शेरविकॉफ अपोलोगाइज इन द ऑफिस? हाउ डिड द जनरल रिएक्ट? शेरविकॉफ ने कार्यालय में, ऑफिस में किस तरह क्षमा याचना की और जनरल ने कैसी प्रतिक्रिया दी, कैसे रिएक्ट किया उसकी क्षमा याचना पर? आंसर है, When the general became free from the petitioners, जब जनरल जो पिटिशनर्स थे उसके आते थे निवेदनकर्ता, उन सब से वो फ्री हो गया। शेरविकॉफ वेंट टुवार्ड्स हिम, तो शेरविकॉफ उसकी तरफ गया, एंड स्टार्टेड टेलिंग, और उसने बोलना शुरू कर दिया, द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, एक दिन पहले की घटना को उसने बोलना शुरू कर दिया, एंड वांटेड हिम टू एक्सक्यूज हिम, और उससे क्षमा मांगने के लिए उसने उसको चाहा, उसने कहा। द जनरल वॉज एनॉयड, जनरल चिड़ा हुआ था। ही सैड, जनरल ने कहा, दैट शेरविकॉफ वॉज टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग, कि शेरविकॉफ एक ही बात को कर रहा था। इट वॉज नॉनसेंस, और ये बकवास थी। दूसरा क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस पार्ट में, यही प्रश्न ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये पेपर में आता रहता है। Why did शेरविकॉफ डाई? शेरविकॉफ क्यों मर गया? आंसर है, द शेमफुल एक्ट डन बाई शेरविकॉफ डिप्रेस्ड हिम वेरी मच। तो जो उसने शर्मनाक काम किया था शेरविकॉफ ने, उससे उसको निराशा हुई, वेरी मच बहुत ज़्यादा, वो डिप्रेस हो गया। When जनरल बिजलॉफ डिड नॉट शो एनी साइन फॉर फॉरगिवनेस, जब जनरल बिजलॉफ ने कोई भी क्षमा करने का नामो निशान तक नहीं दिखाया, शेरविकॉफ हैड मच रिपेंटेंस, तो शेरविकॉफ को ज़्यादा पछतावा हुआ, एंड डाइड, और वो मर गया। तीसरा क्वेश्चन है आखिरी इस लेसन का, राइट डाउन सम ट्रेट ऑफ शेरविकॉफ्स कैरेक्टर इन योर वर्ड्स। शेरविकॉफ के चरित्र की कुछ ट्रेट्स, विशेषताएं अपने शब्दों में लिखो। आंसर है, शेरविकॉफ वाज ए सिंपल बट फुलिश पर्सन। शेरविकॉफ एक साधारण किंतु मूर्ख व्यक्ति था। ही वरीड अबाउट स्मॉल थिंग्स, वह छोटी छोटी बातों की बहुत चिंता करता था। When once the general did not mind his sneezing, जब जनरल ने उसे माफ कर दिया था, he should not have gone to him 3 times, तो उसे बार बार 3 बार उसके पास नहीं जाना चाहिए था। He was a fearful and suspicious person, शेरविकॉफ एक डरपोक और शंकालु व्यक्ति था, सस्पिशियस पर्सन था। तो ये आपके क्वेश्चन आंसर हो चुके हैं स्टूडेंट्स। आपको ये क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे, ये चैनल के सारे वीडियो आपको मिल रहे होंगे, आपको पसंद आ रहे होंगे। तो अभी तक आपने यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इस तरीके से आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, वीडियो के नीचे ये निशान आते हैं, आप इनको देख लें। ये लाइक का होता है, इसको दबाएंगे तो लाइक हो जाएगा। पसंद नहीं आता है वीडियो तो डिसलाइक कर सकते हैं। दोस्तों को शेयर करने के लिए इसको दबाएंगे, और डाउनलोड करने के लिए आप डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने से यदि आपका नेट नहीं है बैलेंस में, तो आप ऑफलाइन भी इन वीडियोस को देख सकते हैं। सबसे ज़रूरी काम जो आपको करना है वो ये, आपको हमारा मोनो मिलेगा, AP इंग्लिश क्लासेज आपको दिख रहा होगा आपके वीडियो के नीचे, और ये सब्सक्राइब दिख रहा होगा। आपको ये सब्सक्राइब टच करना है। इस सब्सक्राइब को टच करने से ये सारे वीडियो आपके मोबाइल पर ऑटोमेटिक पहुंच जाएंगे। इसके बगल में बेल आइकन होगा, घंटी होगी, उसको दबाएंगे तो 3 ऑप्शन आएंगे। उसमें जो ऑल ऑप्शन है, ALL ऑल लिखा होगा, उसको आप टच करेंगे तो जितने ग्रामर, प्रोज, क्वेश्चन आंसर के मैं वीडियो बनाऊंगा वो सारे आपके मोबाइल पर ऑटोमेटिक पहुंच जाएंगे।
तो जल्दी से आप यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियोज़ का लाभ उठाएं। धन्यवाद। थैंक यू।